गाइस, इस आदमी ने जो प्यारी सी कलाकारी की है, आप भी देखोगे तो कहोगे कि कोई आदमी अपने हाथों से इतनी प्यारी कलाकारी कैसे कर सकता है। सबसे पहले एक बड़े कार्डबोर्ड को बड़े सावधानी से काट लिया जाता है और वीडियो को एंड तक देखा तो आप जीत सकते हैं 2000 रुपए का इनाम। फिर इसमें लकड़ी से बने पहिए को लगा दिया जाता है। दोस्तों, इस बेहतरीन कलाकारी को करने में काफी सावधानी बरतनी पड़ती है। एक हल्की सी भी चूक आपकी घंटों की मेहनत बेकार कर सकती है। चलिए अब हम कार को फिनिशिंग देते हैं और लास्ट तक देखना 2000 रुपए आपका इंतजार कर रहे हैं। अब बारी आती है कार को पेंट करने की। दोस्तों, इस कार को देखकर कोई कह नहीं सकता कि ये लकड़ी की बनाई हुई कार है। और 2000 रुपए जीतने के लिए अपना नाम कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। 10 लकी विनर्स को मिलेंगे 2-2 हजार रुपए। तो लीजिए, हमारी शानदार रोल्स रॉयस बनकर तैयार हो गई।